ये है पावर 50 हीरो गाड़ी, जो कि अब ये दूसरा चक्कर मार रहा है। और यहाँ पे जो है पूरी गाड़ी को सजा दिया गया है, ड्राइवर ने सजाया है। लोडिंग हो गई है। ये जॉन डियर भी आ गई है, डबल एक चक्कर गिराकर। देखिए देखा, काफ़ी खिली हुई है धूप। इसका भी दूसरा चक्कर है।